तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये वीडियो होने वाली है गेम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये गेम आप लोगों को देखने को मिलता है टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पर। जी हाँ दोस्तों, इस गेम का नाम है डाइस गेम। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इस गेम के बारे में जानेंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहना और वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लेना और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर देना। दोस्तों आप लोग शेयर नहीं करते दोस्तों वीडियो को, तो शेयर कर देना दोस्तों। तो अगर आप लोगों का मनोरंजन नहीं हो रहा है ना, इस गेम से आप लोग अपना मनोरंजन कर सकते हो। इस गेम में सिंपल सा आपको क्या करना होता है मैं पहले आपको बता देता हूँ। इस गेम में ना आप लोगों को डाइस रोल करना है, आपके साथ कंप्यूटर खेलेगा और आपको डाइस रोल करना है। बाकी आगे हम जानने ही वाले हैं इस गेम के बारे में, तो वीडियो में एंड तक बने रहना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को जाना है टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड वेबसाइट पर। वहाँ पर आप लोगों को जाना है टूल्स में आप लोगों को एक टूल मिलेगा गेम्स के नाम से। गेम्स में जाने के बाद आप लोगों को एक गेम देखने को मिलेगा डाइस गेम, उस पर क्लिक कर देना है और आगे का इंटरफेस अब हम देखने वाले हैं। ये हमारे सामने गेम ओपन है और इस गेम की डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना मिले तो पिन कमेंट में मिल जाएगी और कमेंट में भी ना मिले तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो हमारे सामने गेम ओपन है, चलिए गेम को खेलते हैं, देखते हैं क्या कुछ ऑप्शन यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। 1 minute off dice game tech assist skip dice game tech assist for देखिए blind डाइस गेम टेक असिस्टेंट फॉर ब्लाइंड। आगे चलते हैं। skip to collapsed dice game डाइस गेम ये हेडिंग है, dice game आगे भी हेडिंग है। select number of chances सेलेक्ट नंबर ऑफ चांसेस, यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करने हैं कितने चांस आप लोगों को मिलेंगे। जैसे 6 हैं, 12 हैं, 18 हैं, 24 हैं और 30 हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करना है। मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ एक बार। select number of chances सेलेक्ट collapsed नंबर ऑफ 6 चांसेस, turns। इस पर क्लिक Menu करेंगे। pop-up 6 button। टर्न सिलेक्टेड हैं। यहाँ पर आप अपने हिसाब से अपनी Row। टर्न सेलेक्ट कर सकते हो। not tick 6 turns 6 सेलेक्ट not है, tick 12 turns 12 not सेलेक्ट tick कर सकते हो। 18 turns 18 है, not tick 24 24 not tick 30 turns 30। बस Radio यहाँ पर button। इतना ही है दोस्तों, आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर 6 सेलेक्ट है। तो चलिए यहाँ से मैं बैक करता हूँ back select number of chances start game और button। सिंपली आप लोगों को क्लिक कर देना स्टार्ट गेम पर। लेकिन उससे पहले यहाँ पर आगे कुछ लिखा हुआ है, वो देख लेते हैं। Note: We do not store any of your files on our servers, maintaining the privacy and security of your data. देखिए Start ये आपकी game कोई भी फाइल है button। ना, सर्वर पर स्टोर नहीं करते हैं। ये इन्होंने लिखा हुआ है प्राइवेसी और सिक्योरिटी के लिए, ये सिक्योर नहीं करते हैं, मतलब स्टोर नहीं करते हैं। तो चलिए स्टार्ट गेम पर क्लिक करते हैं। Select start game. Dice game. देखिए यहाँ पर एक साउंड आया दोस्तों। अब दोस्तों गेम हम खेलना शुरू करते हैं। Web यहाँ पर लेफ्ट टू राइट सेव करेंगे, Detected आप लोगों को एक image। ऑप्शन मिलेगा Read the स्पिन के text नाम from से। the text। लेकिन उससे पहले यहाँ पर Description, कुछ देख accuracy, लेते हैं। Skip text call dice game. Dice Heading game। 1. Dice your score. योर स्कोर 0 Computer score 0, 0. क्योंकि दोस्तों अभी तक हमने गेम खेला ही नहीं है, तो स्कोर कैसे बन जाएगा अपने आप। और Chances left चांसेस लेफ्ट 6, 6. क्योंकि दोस्तों हमने अभी तक एक भी चांस खेला ही नहीं है। चलिए क्लिक करते हैं यहाँ पर। Spin button. स्पिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाइस रोल होगा और उसके बाद कंप्यूटर डाइस रोल करेगा। ये देखिए Rolling the dice. You got 1. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 3. Now it's your turn. Click the spin button. देखिए बता रहा है मेरा 1 आया, कंप्यूटर का 3 आया। ठीक है, 5. Spin button. स्पिन पर क्लिक करेंगे। Rolling the dice. You got 5. Now it's the computer's turn. मेरे पास है, Rolling the dice for the computer. Computer got 1. Now it's your turn. Click the spin button. देखिए क्लिक करेंगे स्पिन बटन पर, Rolling the dice. डाइस रोल हो गया। You got 2. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. मेरे 2 आए, Computer got 2. Now it's computer your के भी turn. 2 आए। Click the spin button. स्पिन Rolling पर the क्लिक करा। dice. You got 4. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for the computer. Computer got 2. Now it's your turn. Click देखिए the यहाँ spin पर आप button. लोग अपना स्कोर भी देख सकते हो। देखिए 2. Chance A. Come to your dice game. योर स्कोर, Your score 12. मेरा स्कोर 12, Come 8. कंप्यूटर का 8 है। Chances left चांसेस लेफ्ट 2. 2 चांस लेफ्ट है, 2 चांस बाकी हैं। चलिए स्पिन पर क्लिक करेंगे। Spin. Rolling the dice. You got 2. Now it's the computer's turn. देखिए Rolling मेरे the 2 आए। dice for the computer. Computer got 6. Now it's your turn. Click the spin button. यहाँ पर जिसके ज़्यादा स्कोर होंगे ना वो जीत जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर एक चांस अभी हमारे पास रहता है। चलिए क्लिक करेंगे, 1. Spin button. स्पिन पर क्लिक करेंगे। Rolling the dice. You got 3. Now it's the computer's turn. Rolling the dice for मेरे the 3 आए। computer.
Computer got 3. Computer Now के भी it's your 3 है। turn. It's a tie. Your score 17. Computer score 17. ये देखिए दोस्तों, टाई हो गया हमारा। कंप्यूटर का भी 17 स्कोर हुआ, मेरा भी 17 स्कोर हुआ। तो दोस्तों ऐसा है ये छोटा सा गेम। अगर आप लोगों का मनोरंजन नहीं हो रहा है ना, तो मनोरंजन आप लोग अच्छे से कर सकते हो। आप लोगों का मन हो रहा है कि चलो गेम खेलते हैं, तो आप इस गेम को खेल सकते हो। मुझे तो काफ़ी एक्सेसिबल लगा, बल्कि पूरा ही एक्सेसिबल है, क्योंकि ये वेबसाइट एक्सेसिबिलिटी के लिए ही जानी जाती है, techassistantforblind.com। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना। फिर से बता देता हूँ, इस गेम की लिंक मिलेगी आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना मिले तो कमेंट में मिल जाएगी, कमेंट में ना मिले तो आप लोग कमेंट कर देना दोस्तों। और ये भी कमेंट कर देना कि कैसा लगा ये गेम। बाकी लाइक नहीं करा दोस्तों आप लोगों ने, क्योंकि टाई हो गया दोस्तों। अगर आप लोग लाइक कर देते ना तो मैं जीत जाता दोस्तों। लाइक कर दिया करो यार। चैनल पर नहीं होना सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लेना, और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर देना। शेयर करने से ना दोस्तों आप लोगों को क्या होता है कि नई नई चीज़ें सीखने को मिलते हैं। जब हमारे पास कमेंट आते हैं और लाइक्स आते हैं तो हमें मोटिवेशन मिलता है। तो बाकी मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।